जाम है। और नीचे का ढक्कन निकालने के लिए क्या करना है, स्क्रू ड्राइवर या कौन सा भी ऐसा पतला वाला रॉड वगैरह लेके हल्का सा ऊपर से मार दोगे ना, तो ये नीचे का बैरिंग भी बाहर फेंक देगा। ये देख सकते हो कैसा इजीली निकल गया है। और इसका बैरिंग एक बार हालत भी देख लो, देख सकते हो पूरा काला पड़ गया एकदम खराब होके, ठीक है। और एक चीज का जरूर ध्यान रखना, अगर बैरिंग वगैरह निकाल रहे हो या डाल रहे तो इसका जो कॉइल है वाइंडिंग, इसको जरूर ध्यान रखना ताकि डैमेज वगैरह या टूटे वगैरह ना खोलने टाइम या लगाते टाइम, ठीक है। ये सब चीजें है ना आपको विशेष ध्यान दे के करना पड़ता है, क्योंकि बॉडी वगैरह में अगर टच हो गया तो शॉक वगैरह भी लग जाएगा हम इसको सप्लाई देंगे तो।